सो एज यू गाइज ऑलरेडी नो कि पिछले एक हफ्ते से मैं वीडियोज नहीं पोस्ट कर रहा था, एक हफ्ते से ज्यादा हो गया था, बट स्टिल मीनवाइल पाकिस्तानी मूवी एक मूवी है पाकिस्तानी, उसने अपना ट्रेलर रिलीज किया है जिसका नाम है द लेजेंड ऑफ मौला जट। मेरे सब दोस्तों ने उसका ट्रेलर देख लिया है, ट्विटर पे सब ने उसका ट्रेलर देख लिया है, मेरे सामने वो 10 दफा आ चुका है, लेकिन मैंने वो ट्रेलर अभी तक नहीं देखा। मैंने वो ट्रेलर अभी तक क्यों नहीं देखा है, क्योंकि मुझे वो ऑब्वियसली रिएक्शन के लिए देखना है, और पिछले क्योंकि 10-15 दिनों से मैं वीडियोज नहीं बना रहा था इसलिए मैं उसको अवॉइड कर जा रहा था, बट टुडे इज द डे दैट आई फाइनली गो एंड वॉच इट। अभी तक मेरे दोस्तों ने जो देख के बोला है वो ये बोला है कि ओह इट्स दिस इट्स दैट इट्स सो गुड इट्स सो यू नो ऑसम इट्स सो बैडएस, तो अभी तक सिर्फ पॉजिटिव ही सुनाई दे रहे हैं। एंड people who watch my channel already know ki when it comes to Pakistani movies, cinematic feature films, I tend to be more supportive than I usually am for other content, because you know the whole underdog theory, kyunki I want to support something that has potential, that I know has potential and can make amazing art, so I want to support that, even though there are some flaws I overlook them, but this time around I think it's been a long time ki main thoda sa biased hota hu hamesha Pakistani content ki taraf, and you know it's not ki main 100% objective ho sakta hu, but this time around I don't feel like I should be giving it the benefit of doubt, because number one, this is a Bilal Lashari film, and Bilal Lashari is a great artist, bahut acha director hai, bahut acha visionary hai, you know he sees how video works and how you can tell a story by different mediums, by using colors, by using you know anything, any short movement, bahut sari, you know he is a true director, that's what I'm trying to say, so I don't want to cut him any slack basically, so that's why we're going to watch the legend of Maula Jatt super objectively, let's go and check it out. Des Punjab vich chukya si ik sur me vair da paar zaat da jatt te yaar gandasa utto pyos I kya bolu main, starting hi punjabi se ho rahi hai na, matlab wo is this a Punjabistan movie or a Pakistan movie, but I, apart from that I'm just, it's not necessary to know Punjabi to be able to you know watch stuff in Pakistan. Prime time night shows Punjabi mein hote hain, comedy shows Punjabi mein hote hain, ab movies bhi Punjabi mein hi ban rahi hai. I have nothing against Punjabi, but agar mujhe language samajh nahi aati hai, language doesn't really matter, art hoti hai, it you know transcends language and you know all those barriers, art can be in any language and you can still you know appreciate it, love it, you know aspire to it, and it can inspire you, so let's keep watching. Sardar 100 meel te danke jatt de takke jehda paasa jatt to vadh khadaak si karda jatt da tez gandasa bahut hi koi dangerous baat ho rahi hai mujhe pata hai kadas noori nat hidave nata vicho jehda busde labbe aape marda jave dushman phad phad mare jehde akh de ban jaan rode ਨੂਰੀ ਨੱਥ ਦੀ ਦਹਿਸ਼ਤ ਵਗਦੇ ਦਰਿਆ ਪਿੱਛੇ ਮੋੜੇ ਲੁਕਸ ਪ੍ਰੀਟੀ ਫਕਿੰਗ ਗੁੱਡ ਰਾਈਟ ਐਜ਼ ਆਫ ਨਾਓ ਹਵਰੇ ਕਿੱਥੇ ਰੁਕਿਆ ਸ਼ੋਲਾ ਫਾਲਾ ਪੁੱਤਰ ਸੀ ਇੱਕ ਜੱਟ ਦਾ ਯਾਰੋ ਨਾ ਸੀ ਜਿਸ ਦਾ ਮੌਲਾ ਵਾਦ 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 ਖਾਨ क्या है, चोपिन चल रहा है पीछे, कौन चल रहा है, बीथोवेन, आई डोंट नो, सम क्लासिकल रेंडिशन, कौन है ये, नाइस Nice, good shot. Good shot. Dekha, I'm motion blur tha. That's good. Achha, ek speedy look deta hai motion blur. Bahut Asian Kung Fu movie inspired scene hai. Ooh, that was a good trailer.
मैं ऑनेस्टली उस मूड से गया था कि मैं यू नो कुछ ढूंढूंगा, कुछ ना कुछ तो इसमें नजर आएगा मुझे. ऑफ कोर्स सब पाकिस्तानी मूवी, कुछ ना कुछ क्रिंजी होगा, कुछ ना कुछ बंड होगा. इट्स रियली टफ टू पुल ऑफ समथिंग लाइक दैट विदाउट द क्रिंज गाइस, एंड आई डिडंट सी एनी क्रिंज. आई गॉट से आई डिडंट सी एनी क्रिंज. वो सीन दैट वाज अ गुड ट्रेलर, मुझे गूज़बम्स भी आए. आई वाज एक्साइटेड ऑन सम थिंग्स एंड आई वाज रियली इंप्रेस्ड बाय एवरी सिंगल शॉट दैट आई सॉ. मुझे एक भी शॉट बुरा नजर नहीं आया मूवी के ट्रेलर में. एंड आई नो ट्रेलर्स आरंट ट्रूली यू नो रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द मूवी. ट्रेलर्स समटाइम्स कैन बी मिसलीडिंग. अगर आपने अभी नया ब्लैक मिरर का नया ट्रेलर अगर देखा हो, ट्रेलर इज इन गुड. आई डोंट रियली एंजॉय द ट्रेलर टू बी ऑनेस्ट. आई नो इट्स गोना बी अ गुड एपिसोड और इट्स एन इंटरैक्टिव शो एंड यू कैन चूज, बट आई डोंट नो अबाउट द ट्रेलर. ट्रेलर्स कैन बी मिसलीडिंग. सो दिस ट्रेलर वॉज रियली गुड. इसका मतलब ये नहीं कि मूवी भी इतनी अच्छी होगी, लेकिन अगेन गिवन द फैक्ट कि इट्स अ बिलाल लशारी फिल्म, आई एम होपिंग इट्स गोना बी अ रियली यू नो हाई क्वालिटी, हाई प्रोडक्शन वैल्यू, well made, well thought out, well scripted, everything you know meticulously worked on in this movie. So I'm hoping and counting on that, and I'm अभी तक तो पॉजिटिव ही लग रहा है ट्रेलर देख के. सो ट्रेलर स्टार्ट होता है और आप देखते हो पहला शॉट के वो बंदा मट्टी यू नो करके उठा रहा है. और दिस इज अ रियली बहुत नेचुरल, बहुत लिटरली डाउन टू अर्थ शॉट होता है. इट शोज यू द स्ट्रगल ऑफ द कॉमन मैन, यू नो इट स्टार्ट्स विद द स्टोरी ऑफ द कॉमन मैन. क्योंकि मट्टी से हम आए हैं और मट्टी से ही आपका यू नो अल्टीमेट लोअर लेवल शुरू होता है जिंदगी का. यू आर बोर्न फ्रॉम द मिट्टी एंड देन यू नो यू आर अ कॉमन मैन. उसके बाद फिर आप आगे जाते हो और जो करते हो लाइफ में व्हाटएवर. सो दैट रिप्रेजेंट्स द कॉमन मैन. सो आपको नजर आ रहा है कि इट्स अ स्टोरी अबाउट अ कॉमन मैन, अबाउट समबडी हु इज यू नो हु वर्क्स, हु लेबरर या समथिंग लाइक दैट, लाइक अ स्लेव ऑलमोस्ट. Before going forward, I have no idea कि मौला जट का लेजेंड क्या है. मैंने बचपन से कहानियाँ सुनी है मौला जट, मौला जट, मौला नू मौला ने मारे तो मौला नहीं मरता और ये सब चीज़ें, बट आई हैव नेवर वॉच्ड मौला जट. मुझे पता नहीं है 100% कॉन्क्रीट कि क्या लेजेंड है. सो आई एम क्लूलेस, आई एम लाइक यू गाइज राइट नाउ. तो मुझे नहीं पता मौला जट का क्या है, बट आई नो इट्स बिग. लाइक मैं भी बोलता फिरता हूँ मौला जट, लेकिन मुझे पता नहीं है मौला जट कि इसकी स्टोरी क्या है. I know that it's a guy with Punjabi, he has moochad and he does the gandasa thing. So, but that's all I know. At the risk of sounding like a, you know, uninformed, uncultured swine, it's just the truth. मुझे काफी चीजें पता है, काफी चीजें नहीं पता. It's just how things work. And the biggest reason is क्योंकि वो पंजाबी लैंग्वेज में, and I don't understand Punjabi. So that's why I end up not, you know, getting into it. So yeah, that's a big problem. अब नहीं होनी चाहिए ये problem, क्योंकि again, art speaks for itself. I enjoyed the trailer so much that I will watch the movie. I hope there are subtitles. I hope there are subtitles. But even if they're not, I will definitely watch the movie because it's a visual treat. Honestly, क्यों? क्योंकि इसमें चीजें जो नजर आ रही हैं, we are used to it and we have loved them in the past. तो पहले shot के बाद ही अगला shot है, उसके over the shoulder है, पीछे से shot है. अब वो देख के आपको सबसे पहली चीज जो याद आती है वो आती है ट्रॉय. ट्रॉय के शुरू में जो है वो इसी तरह के हट्स हैं और इसी तरह का माहौल है. ऑफ कोर्स ब्राइटनेस एंड द एनवायरनमेंट इज डिफरेंट. ट्रॉय में काफी लिट अप माहौल है, ब्लॉन्ड लोग हैं. इसमें थोड़ा डार्क माहौल है, थोड़ा यू नो अंधेरा है, थोड़ा डिफरेंट पीपल, डिफरेंट एनवायरनमेंट, बट द एस्थेटिक इज द सेम. वही ट्रॉय वाला माहौल याद आ रहा है आपको, वुडन हट्स और यू नो बैकवर्ड सिविलाइजेशन, पुराने जमाने के लोग. एंड इन द प्रोसीडिंग शॉट्स यू सी के वो एक बंदा है जो यू नो ही इज गार्डिंग द फोर्ट एंड यू सी स्लेव्स या वर्कर्स या लेबरर्स यू नो वॉकिंग इन अ फार्म. आपको नजर आता है कि कुछ कोई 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 बड़ा गैंग मेंबर है या कोई बड़ा ओवर वॉरलॉर्ड है या कोई इस तरह का बंदा है जिसने लोगों को तंग करके रखा हुआ है. एंड देन यू सी अ प्रिजनर. अ प्रिजनर की जो मूवमेंट है वो बहुत ओवर द टॉप है, बट दैट्स व्हाट यू नीड इन सम यू नो इन दिस काइंड ऑफ अ ग्रिटी सॉर्ट ऑफ अ ओल्ड स्कूल सॉर्ट ऑफ अ मूवी जिसमें स्लेव एरा और इस तरह की चीजें दिखा रहा हूँ. थिंग्स वर यू नो ओवरली ड्रामेटिक एंड ओवरली यू नो हाई स्टेक्स इन दोज डेज, बिकॉज दैट्स ऑल यू हैव योर लाइफ एंड यू नो ऑल दोज थिंग्स टू पुट ऑन दिस. द ओवरली ओवर द टॉप मूवमेंट इज समथिंग आई अप्रिशिएट इन अ मूवी लाइक दिस. आई यू नो प्रूव ऑफ इट. अगेन द एस्थेटिक इज सो ऑनेस्ट एंड सो ऑथेंटिक टू यू नो जहाँ का दिखाया जा रहा है. सो यू सी ट्रेलर स्टार्ट होता है डार्कनेस से, एंड इट्स रियली हार्ड टू शो डार्कनेस. और इसमें बहुत अच्छी तरीके से दिखाई है इसने डार्कनेस के यू नो इट ऑल लुक्स रियली बिलीवेबल. दैट क्रेडिट गोज टू आर्ट डायरेक्शन. अगर आर्ट डायरेक्शन अच्छी नहीं होती फिल्म में तो वो बिलीवेबल नहीं होती है. एंड अभी इस ट्रेलर में आर्ट डायरेक्शन के फुल मार्क्स हैं मेरे ख्याल से. आई एम स्टिल यू नो देयर स्टिल मोर सीन्स टू चेक, बट एज ऑफ नाउ आर्ट डायरेक्शन गेट्स 100 पॉइंट्स. या एंड यू सी फिर आप देखते हैं ग्लैडिएटर फॉर्म में कि वो बंदा चलता हुआ आ रहा है अपने देसी कॉलोसियम स्टाइल जगह पे यू नो फाइट करने के लिए आ रहा है. एंड ही इज मौला जट विच इज फवाद खान. एक छोटा सा मुझे गिला है वो ये है कि जब मूवी बनती है ना यार, मूवी मजाक नहीं होता. मूवी बनाने के लिए यू रियली पुट इन योर एवरीथिंग. लोग कहते हैं कि मूवीज आर फेक, बट टू मेक अ मूवी यू to make everything look real. So I don't appreciate a non-muscular Maula Jatt. I'm really hoping ke, you know, somebody would have made the effort to send him to a gym or a trainer to, you know, really bulk up
become like Amir Khan transformation. Agar aap ek gladiator ban rahe ho, to you have to look like a gladiator, man. So I don't know if that's that goes, if it's authentic or not, but you have to have somebody who's chunky at least. A beefy, thoda caked up insaan to hona chahiye. And Fawad really does not get up to the mark on that thing. But again, of course, his acting will make up for it, and you know, I'm sure good action coordination will make up for it. But I was hoping somebody, jab wo camera ghoom raha hai and you can see his arm, and it's like, okay, it's just some regular guy. So I don't know. Then you see Hamza Ali Abbasi, and he's obviously in a negative role, just like in real life. I'm just kidding. You see him, and he's a good actor, yaar. Ab mano na mano, wo, you know, uski real life ko ek taraf karke agar aap dekho uski acting career ko, he's a really good actor. He, you know, tries to do justice to the roles he gets, and you can see he's doing a good job in this trailer as well. He's convincing enough to be a villain just by facial expressions. Then we see some of the fighting sequences, jo Colosseum, makeshift Colosseum type ke jo mahol hai usme, and I really like it. For the first time, humari movies mein extras are doing, you know, a good job. I've never seen extras put in the extra work. Main Indian cinema se और इंडियन इवन इंडिपेंडेंट मूवी मेकर्स से इंप्रेस इसीलिए हूं कि डायरेक्टर्स मेक श्योर कि उनके एक्स्ट्रास जो हैं वो चूतिए ना लग रहे हो. दे आर डूइंग समथिंग, दे लुक लाइक रियल पीपल इन द शॉट. एंड इसमें मैंने देखा कि ऑडियंस में और सब में, यू नो, देयर वाज अ लिटिल बिट ऑफ रियलिज्म. ऑफ कोर्स इट्स नॉट गोना बी लाइक स्पार्टाकस और गेम ऑफ थ्रोन्स और यू नो ऑल दोस पुराने प्रीहिस्टोरिक शोज जिसमें there's no hold barred, you know, औरतों के वो निकले हुए होते हैं बाहर, and you know people are naked and making, you know, making out and having sex in the Colosseum. It's not that wild, of course. Different kind of a society, different kind of norms, but you still see, you know, ke fighting gives people pleasure. लोगों को मजा आता है पिट फाइट्स देखने में और यू नो ग्लैडिएटर फाइट्स देखने में. सो दैट वाज अ गुड सीक्वेंस. फाइटिंग भी अच्छी लग रही थी, सही लग रही थी, गलत नहीं लग रही थी. एंड देन देयर इज अ फॉलो अप ऑफ ऑल द यू नो स्टार्स एंड देन देयर इज अ रियली सॉलिड मॉन्टाज अकंपनीड विद रियली गुड साउंड डिजाइन, परफेक्ट साउंड डिजाइन विद अ रियली इंटेंस एंड ड्रामेटिक रेंडिशन ऑफ बीथोवेन्स मूनलाइट सोनाटा. आई थॉट इट वाज चोपिन, बट चोपिन इज मोर रोमांटिक सॉर्ट ऑफ म्यूजिक. ये जो ओवर द टॉप ड्रामेटिक सीन बीथोवेन, रियली फेमस सोनाटा फ्रॉम हिम, मूनलाइट सोनाटा. सो या, दैट्स अ रियली गुड ट्रिक. अगर आपको मूवी मेकिंग में जरा भी इंटरेस्ट है, एंड इफ यू यू नो थिंक अबाउट साउंड डिजाइन, थिंक अबाउट क्लासिकल म्यूजिक, इट विल हेल्प यू अ लॉट. या, ओवरऑल इट वाज अ गुड ट्रेलर. आप देखते हो ट्रेलर एंड होता है इस तरह के दोनों का क्लैश हो रहा है, एंड दैट्स द होल मूवी व्हाट इट्स अबाउट. इट्स द लेजेंड ऑफ मौला जट, जिसकी राइवलरी गांव के बड़े गैंगस्टर टाइप के आदमी से है. मैंने IMDb पे पढ़ा अभी है. सो या, दैट्स प्रीटी मच इट. आई लाइक द सिनेमेटोग्राफी, द एस्थेटिक ऑफ एवरीथिंग बेसिकली. ऑडियो साउंड डिजाइन वाज गुड, वीडियोज वर रियली गुड, हाई क्वालिटी प्रोडक्शन, हाई प्रोडक्शन वैल्यू नजर आ रहा है कि इट्स ऑल यू नो मेड रियली वेल. यूजुअली होता ये था पुराने जमाने में कि यू वुड सी सम पाकिस्तानी फिल्म एंड इट विल बी अ बिग बजट फिल्म, बट इट विल स्टिल लुक लाइक अ टेली फिल्म सम फॉर सम रीजन. यू नो फुल एक सिनेमा वाली मूवी नहीं लगती थी. दिस लुक्स लाइक समथिंग दैट्स बिग, दैट कुड गो ऑन नेटफ्लिक्स, दैट कुड यू नो वॉच, यू कैन वॉच इन थिएटर्स. एंड ऑफ कोर्स दिस इज गोना बी ऑन नेटफ्लिक्स. मैं 100% शर्त लगा सकता हूं उस बात की, दिस मूवी विल कम ऑन नेटफ्लिक्स इवेंचुअली, क्योंकि जस्ट इट्स जस्ट द सेम फ्लेवर एज नेटफ्लिक्स, सो इट मेक्स टोटल सेंस. Yeah, so guys, keep a lookout for this movie. I will definitely watch this movie, because it's not a typical film. It's about, you know, it's a remake, reprise almost of an old movie and of an old legend. I hope again, hope against hopes, ke iske andar subtitles ho at least, ke samajh mein to aaye kya bol rahe hain. And yeah, I'm excited for this movie. Main kafi pessimistic aur cynical hoke gaya tha is movie ke andar, but I really enjoyed watching the trailer and I enjoyed going through the trailer. It was good. Let me know which other movie trailer you want me to react to next. Leave it in the comments below. I will check it out as soon as possible. Follow me on Instagram @FarukNotFaruk. I will see you guys tomorrow with another video. Take really good care of yourself. Shab khair.